इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं पोटेशियम नाइट्रेट और सल्फर के मिक्सर से चलने वाली पोटाश गन। तो हमारे पास है पोटेशियम नाइट्रेट और सल्फर का मिक्सर। इस मिक्सर के अंदर हमने 50% सल्फर लिया और 50% पोटेशियम नाइट्रेट लिया। इस पोटाश गन को बनाने के लिए हमने एक रोड लिया। रोड के एक सिरे पर छोटा सा पाइप का टुकड़ा लगा दिया। ये छोटा सा पाइप का टुकड़ा बारूद के लिए चेंबर का काम करेगा। इसमें हम बारूद डालने वाले हैं और ये है इसका लॉक। इस लॉक के ऊपर एक लंबी चेन लगाई गई और चेन ये रोड के ऊपर एक स्प्रिंग लगा हुआ है, उसके अंदर अटैच हो जाएगी। इस लॉक की चेन के स्प्रिंग के अंदर अटैच होने के बाद ये लॉक उस पाइप में से निकल नहीं सकेगा और बारूद भी नीचे नहीं गिरेगा। जिस तरह से आपको वीडियो के अंदर दिखाया जा रहा है, ये पाइप के टुकड़े के अंदर ये लॉक कुछ इस प्रकार से एडजस्ट हो जाएगा और ये चेन है जो आगे लगे स्प्रिंग के अंदर अटैच हो जाएगी। तो अब हमारे पोटेशियम नाइट्रेट और सल्फर के मिक्सर से चलने वाली पोटाश गन जो है रेडी हो चुकी है। तो हम आपको पोटाश गन को चलाकर दिखाते हैं। तो इस पोटाश गन को चलाने के लिए सबसे पहले हम इस लॉक को निकाल लेते हैं। जो हमने स्प्रिंग के अंदर इस चेन को एडजस्ट किया है उसे निकाल लेते हैं। अब इस पोटाश गन को चलाने के लिए हमने जो पोटेशियम नाइट्रेट और सल्फर का मिक्सचर बनाया था उसे डाल देते हैं। थोड़े से पोटेशियम नाइट्रेट और सल्फर के मिक्सचर को डालने के बाद इसमें लॉक लगा देते हैं। अब हमने लॉक की चेन को स्प्रिंग के अंदर अटैच कर दिया है और अब हमारी पोटाश गन जो है चलाने के लिए तैयार है।